हेलो गाइस, चलिए बात करते हैं रेडमी नोट 10 लाइट के बारे में और बात करेंगे साउंड प्रॉब्लम के बारे में। अगर आपके फ़ोन में भी इससे संबंधित कोई प्रॉब्लम आ रही तो उसे आप किस प्रकार से ठीक कर पाएंगे। तो दोस्तों, ये प्रॉब्लम आपके फ़ोन में दो तरीके से आ सकती है, एक सॉफ्टवेयर के द्वारा, दूसरी हार्डवेयर के द्वारा। अगर हार्डवेयर के द्वारा ये प्रॉब्लम आपके फ़ोन में आ रही तो हो सकता है आपके फ़ोन का माइक ख़राब हो गया हो। तो इसके लिए आपको टेक्नीशियन को दिखाना पड़ेगा या सर्विस सेंटर फ़ोन को भेजाना पड़ेगा, यहीं से वो प्रॉब्लम फिक्स होगी। अगर रही बात सॉफ्टवेयर की तो आप उसे किस प्रकार से ठीक कर पाएंगे, तो उसके लिए आपको सबसे पहले सेटिंग ओपन करना है। अबाउट फ़ोन में कोई भी अपडेट होगा तो आप उसे तुरंत अपडेट कर दीजिएगा, प्रॉब्लम फिक्स तुरंत हो जाएगी। ठीक है। अगर इससे भी प्रॉब्लम फिक्स नहीं होती तो आपको क्या करना है, सेटिंग ओपन करना है, आपको एडिशनल सेटिंग पे आ जाना है। एडिशनल सेटिंग पे आने के बाद डेवलपर ऑप्शन के नीचे आपको बैकअप एंड रिस्टोर का ऑप्शन मिलता है। आप इसे क्लिक करके यहाँ से भी कर सकते हैं। चलो, इसको करने की ज़रूरत नहीं, आपको इससे सिंपल सा चीज़ बता देता हूँ। सेटिंग को लॉन्ग प्रेस कीजिएगा, सॉरी, सेटिंग को लॉन्ग सेटिंग को लॉन्ग प्रेस कीजिएगा, एफ इन्फो में चले जाइएगा और यहाँ से आपको क्लियर डाटा कर देना है। ठीक है। तो सेटिंग में जो अनएक्टिविटी यानी जो भी सेटिंग में कोई भी ऐसी कोई प्रक्रिया हुई होगी जिससे कि साउंड यानी जो आपका साउंड है काम नहीं कर पा रहा है तो वो ठीक हो जाएगी। ठीक है। तो आप यहाँ से सेटिंग को क्लियर डाटा आपको कर देना है। तो इस ये सब आप ऑप्शन करेंगे अपने फ़ोन में, अबाउट फ़ोन में जाकर अपडेट करेंगे अपने फ़ोन को, सेटिंग को यानी सेटिंग का क्लियर डाटा कर देंगे तो इससे आपकी प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। तो उम्मीद है दोस्तों कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।